ले लिया पूरी भर ले रहे मशीन से नंगा नंगा वाले बोले थे हटा यार हटा नहीं हटा रहे सब हटा रहे हटा देने हमने मशीन चला दिया हमारी पूरी सब्जी फैला दिया उसने हम बता रहे थे रोले थे हम नहीं फैला भाई साहब नहीं फैला मैंने हटो हटो यार हटो हम सब सब्जी तुम्हारे घर बता रहे कभी नहीं आना यार मंडी जाना है इधर नहीं आना। बुलडोजर ने कल अपना जो तांडव मचाया, जब प्रदेश के मुख्यमंत्री बुलडोजर कल्चर में विश्वास रखते हैं तो अधिकारी निरंकुश हैं। उन्हें ये भी समझ में नहीं आया कि जिन लोगों की सब्जी कुचल ज्ञान में आया है और ये अतिक्रमण प्रभारी द्वारा अत्यंत ही निंदनीय कार्य किया गया है। इसको हम काफ़ी गंभीरता से लेते हुए अभी उनका स्पष्टीकरण इशू करते हुए उनके विरुद्ध विभागीय कार्रवाई के लिए भी हम रिपोर्ट प्रेषित करेंगे और इनका ये कृत्य किसी भी प्रकार से जस्टिफाइबल नहीं है और यह अत्यंत ही निंदनीय कृत्य किया गया।